हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं सुहाना नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। सपना साकार नहीं होता, मोहब्बत का कोई आकार नहीं होता। मेरी जान, सपना कभी साकार नहीं होता, मोहब्बत का कोई आकार नहीं होता। सब कुछ हो जाता है इस दुनिया में, कि सब कुछ हो जाता है इस दुनिया में, मगर दोबारा किसी से सच्चा प्यार नहीं होता, मगर दोबारा किसी से सच्चा प्यार नहीं